हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि वाइफ़र की मोटर जो रिक्शा में लगी रहती है वो कैसे बनाते हैं। इसके गियर्स है ये सब, और आप पूरा देख ही रहे होंगे, ये सब बॉडी है, गियर है। आपको हम बनाना सिखाएंगे किस तरह ये वाइफ़र की मोटर बनाई जाती है और इसमें क्या-क्या चीज़ें ख़राब होती है। ये गियर है बड़ा वाला, और ये जो छोटा वाला गियर है, ये देख सकते हैं आप, ये ख़राब हो गया था। हमने इसके लिए, रुको अभी आपको दिख नहीं रहा होगा, हाँ दिखा आपको? ये फिर ये नवा गियर लाया हमने, इसका जो अभी आपको दिखाया, ये नवा गियर है इसका। ये न्यू हमने इसलिए लाया क्योंकि वो टूट गया था। उसके बाद ये जो दिख रहा है अब, ये ब्रश है, ब्रश इसके अंदर ख़राब हो गए थे। दिख रहा है आपको ये ब्रश? और ये हमने नवा ब्रश पूरा पैकेट के साथ लाया है, इसके अंदर सब कुछ है, ब्रश के साथ स्प्रिंग है, सब कुछ है। अभी हम सबसे पहले इसके अंदर देखेंगे क्या-क्या सामान होता है, हमको चेंज करना है। देख आप, हमने जो आपको दिखा दिया चेंज करने वाला, अभी हम इसके अंदर सब खोलेंगे सामान। पूरा खोलने के बाद इसमें वापस न्यू फिटिंग करेंगे इसमें सामान एकदम अच्छे से। आप देखते रहिए पूरी वीडियो, हम आपको समझाते रहेंगे किस तरह हमें इसको खोल कर और इसमें न्यू सामान फिटिंग करना है। हम इसको ड्रॉअर से पहले खोल लेते हैं। अभी हम इसके अंदर स्प्रिंग फिट कर रहे हैं, स्प्रिंग, और ये हमने कार्बन फिट कर दिया गया इसमें। कार्बन फिट कर लिया है और स्प्रिंग का दोनों साइड डाल रहे हैं।
स्प्रिंग इसका ख़राब हो गया था और कार्बन दोनों हमने चेंज किया है। कार्बन और स्प्रिंग आपने देखा भी होगा। थोड़ा सा अभी रुको, आपको मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ किस तरह से रहता है। पहले सोल्डिंग ये स्क्रू ड्राइवर से कस लेता हूँ मैं, फिर आपको दिखाता हूँ किस तरह से है ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये ब्रश है और ये स्प्रिंग है। नीचे वाला स्प्रिंग और ऊपर वाला ब्रश, कार्बन ब्रश। और ये जो आर्मेचर है, ये आर्मेचर बोलते हैं इसको, ये आर्मेचर इसके अंदर जाता है और ये बॉडी है उसकी आर्मेचर की, और ये ऊपर रहता है इसके सामने। और गेयर्स वगैरह जो है वो अंदर रहते हैं, इसके अंदर रहते हैं। और ये हमने बनाया रबड़ का खुद अपने हाथों से, ये भी हमने बनाया। ये उसका है, बॉडी का है, ये बॉडी का और ये इसका है। समझ गया होगा आपको किस तरह ये हमने बनाया है, लगाए। और ये ऊपर का हिस्सा है। फिर ये जो सब इसमें फिटिंग होगा ना तो आपको समझ में आएगा। ये गेयर्स जो है वो इसमें लगता है। और ये छोटा वाला पहले हम फाड़ लेते हैं, इसको फाड़ के फिर आपको समझाते हैं।
चलिए इसको टेस्ट करते हैं चालू करके। वायर लगाता हूँ, रुकिए मैं वायर लगा लेता हूँ। वायर लगा, ये लगा। इसमें माइनस प्लस कुछ नहीं रहता है, मतलब गाड़ी में जब हम फिट करते हैं तो इसमें माइनस प्लस ज़रूरी है, क्योंकि गाड़ी में माइनस प्लस रहता है। ये वो गाड़ी का सिस्टम माइनस प्लस पे चलता है, लेकिन इसमें नहीं ऐसा कुछ है। हम चेक करने के लिए कहीं भी ला सकते हैं। बाकी प्लस और प्लस में और माइनस में जब हम गाड़ी में लगाएंगे तो आपको आवाज़ भी आ रही होंगी कि ये जो चल रहा है, आपको आवाज़ आ रही होंगी। ये देखो घूम भी रहा है साइड से, देखिए आपको घूमता हुआ दिखाई भी दे रहा होगा। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मुझे लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। मैं आफ्ताब और आप देख रहे हैं द इन्वेंटर चैनल।